बीच में कट गई थी वीडियो। अब चाय सही में ही बन रही है, विश्वास नहीं हो रहा है मुझे अपने ऊपर, सही में बन रही है। पहली बार चाय बना रहा हूँ। ओ भाई ऐसे बनाएंगे आज हम। आज की स्पेशल धुआंधार चाय मेड बाय जस्टेडा सैवेज रिप्लाई। इतनी स्मेलीदार और अंदर तक स्मेल आ रही है, इतनी तगड़ी चाय। जय मोहन बाबा की। यार मैंने चीनी का डिब्बा वैसे ही रख दिया, चीनी डाल दी थी, शुगर कम खानी चाहिए इसलिए मैं पहले इतनी डालूंगा, इतनी डाल रहा हूँ थोड़ी सी। चाय स्टाइल में मिर्ची मसाला डालते हैं, थोड़ा फील आ जाएगा। सही बात है, ये से थोड़ी सी खा करने देते हैं भाई। चलो हाँ बोले अभी मेरा फ्लाइंग कैच देखा मैंने, ऐसे में कहा ऐसे में इतनी तेज आवाज आई थी ना, इतनी तेज, इतना सच्ची ना होगी भाई। चाय मेरे अंदर से फीलिंग खुश कर दिया। इतनी तगड़ी चाय बनी है, दुनिया की सबसे अच्छी चाय यश ने बनाई हुई चाय। देखना चाहोगे? नहीं भी देखना चाहोगे तब भी दिखाऊंगा। थैंक यू देखने के लिए। थोड़ी सी गिर गई चाय, गिर गई। मम्मी देख लेगी। बन चुकी है चाय सारी। इतनी तगड़ी चाय बनाई है ना मैंने, दुनिया का कोई शेफ नहीं बना सकता। इतनी स्मेल यहाँ तक आ रही है, बिल्कुल यहाँ तक चाय तक। मुझे तो गैस की स्मेल भी आ रही, गैस भी बंद होकर दिखा। वो सही में ही खुला था मम्मी, सही में खुला था। तुम खोला छोड़ गए गैस, आपने घर में बंद किया था। सच में मम्मी देखना 7 की रेडी हो चुकी है ना। सर आएंगे ट्यूशन वाले 7:15 को। 8:15 ठीक है मम्मी, ठीक है। लोरी कब है? राम जी राम। अब लिखा लेंगे हम पुष्पाष्टमी। हाँ दाल चावल रखे छानी चाय छानी है हमको, चाय छानी। सही में अब पहले तो मुझे लग भी रहा था हाँ बनी हुई है ऐसी। सही में शक्ल देख रहा हूँ चाय की, सच में से लग रहा है मैं शेफ ना बना सकता। मास्टर शेफ को मैंने किचन में नहीं किया था भाई। हाँ ये हमारी गड्डी बड्डी। एक कप टी तुमने हमें दी, हमने पी, बहुत गर्म ही। ये चाय शक्ल देख के ना पागल हो जाओगे, माइंड सेट है। दिखा दूंगी, पता बहुत बेसब्री आपके भाई ने बहुत तगड़ी बनाई है। तो स्मेल बहुत नाक अंदर तक खुल गई 300 डिग्री तक। पहले थोड़े पापे का इंतजाम हो रहा था, अभी 2 मिनट हो गया है यही वेट करना। 3 2 1 स्टार्ट। ओके पता चला वहीं था डिब्बा। तो हम लेके आ चुके हैं, हम लेके रश। तो एक प्लेट में सर्विंग ढंग से करते हैं, आप सोच रहा हूँ। तो ये प्लेट हम निकालेंगे पापे, थोड़े बहुत पापे निकालेगा।
पड़ गए मुझे। ये अच्छे निकालते हैं यार, बड़े बड़े, छोटे छोटे नहीं निकालते। टूट जाते हैं ना, मतलब कैमरे वालों को एक्स्ट्रा सिक्योरिटी देनी चाहिए आपको। अभी क्या